बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नॉर्मल जिस्म का दर्जा हरारत यानी टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड यानी 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। अगरचे ये दिन भर में थोड़ा सा मुख्तलिफ हो सकता है। आम तौर पर बुखार इस बात की अलामत होता है कि जिस्म किसी इन्फेक्शन के ख़िलाफ़ लड़ रहा है, या यूँ कह लें जिस्म में कोई इन्फेक्शन है जिसका अलार्म बुखार है। ये हमें अलर्ट कर देता है। मुख्तलिफ़ बीमारियाँ बुखार का बाइस बन सकती हैं। बुखार को नॉर्मल करना बहुत ज़रूरी होता है। आपने अक्सर ये नोट किया होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एयर कंडीशन में ज़्यादा बैठें तो नज़ला शुरू हो जाता है। ऐसे लोगों को चाहिए सबसे पहले वो दिन के किसी भी हिस्से में गर्म दूध शहद ज़रूर मिलाकर पिएं। दरअसल ऐसे अफराद का सीना बेहद कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से एयर कंडीशन की हवा यानी मसनूई हवा वो ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाते और बेशुमार छींकें आने लगती हैं। कभी कभी बुखार भी हो जाता है और गला भी दुखने लगता है। आज जो रेमेडी मैं आपसे शेयर करूंगी वो ऐसे ही अफराद के बारे में है जिनको एयर कंडीशन की हवा ज़्यादा सूट नहीं करती। इसके साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि आप जान सकें हर मसले का फ़ौरी हल। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए 2 कप पानी, 3 से 4 अदद लौंग, 2 अदद काली मिर्चें, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, 1 चाय का चम्मच शहद यानी हनी। सबसे पहले अदरक, लौंग और काली मिर्चें 2 कप पानी में पका लें और इतना पकाएं कि 1 कप रह जाए। अब आप अगर शुगर पेशेंट नहीं तो 1 चाय का चम्मच शहद मिला लें। आपका कहवा तैयार है जो आपने रात को पी कर सोना है। इसको हल्का गर्म ही पिएं। रोज़ाना के इस्तेमाल से आपके सीने की कमज़ोरी और छींकें आना बंद हो जाएंगी। बच्चे बूढ़े सब के लिए बहुत बेहतरीन, ख़ास तौर से उन अफराद के लिए जो एयर कंडीशन में नहीं सो पाते, वो इस कहवे को पीकर सो सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक और शेयर ज़रूर करें। मज़ीद मालूमात के लिए प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।